إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين محترم قابل احترام حاضرین جمع بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو دہی تنہا ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر قسم کی عبادت کا مستحق و حقدار الحمد للہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینۃ عرشہ و مداد کلماتہ اور انگنت درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم پر بالخصوص آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین رحمۃ للعالمین خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ مقدسہ پر جنہیں حامی و رہبر و رہنما بنا کر اللہ نے محبوس فرمایا اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و ازواجہ وسلم تسلیما کثیرا حاضرین جمعہ آج کا یہ جمعہ جس موضوع پر مجھے خطاب کرنا ہے وہ ہے موجودہ صورتحال اسباب و علاج آج امت مسلمہ جن حالات سے گزر رہی ہیں کسی عقل مند سے پوشیدہ نہیں جو بندہ زندگی کے مقصد کو جانتا ہے اللہ تعالیٰ کے کلام قرآن مجید کو پڑھنے والا سمجھنے والا عمل کرنے والا انسان ان باتوں سے جو ہے جاہل نہیں ہے لائق نہیں ہے ناشنا نہیں اور ہونا بھی نہیں چاہیے اللہ سے ڈرنے والا بندہ وہ زندگی کے مقصد کو سمجھتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیوں بھیجا ہمیں کیا کرنا ہے کیا کرنا چاہیے اور کن کاموں سے ہمیں بچنا ہے دوسروں کو بچانا ہے یہ تمام باتیں اس کے ذہن و دماغ میں ہمیشہ رہتی ہیں اور وہ بڑے پلاننگ اور منصوبہ بندی سے جو ہے وہ کام کرتا ہے اور کرنا بھی چاہیے اللہ تعالیٰ جس سے کام لینا ہے لیتے بھی تو آج کے جو حالات ہیں اگر ہم عالمی سطح پر بات کریں یا ملک کی سطح پر یا
या जहाँ हम रहते हैं वहाँ के हालात पर नज़र डालें तो बड़े नाजुक दबा हाल जो नहीं होने चाहिए। ज़िम्मेदार कौन है और उससे पहले क्या असबाब हैं जिसकी बिना पर ये हालात पैदा हो रहे हैं? ये नाजुक हालात जहाँ हमारे ईमान को बचाना मुश्किल हो रहा है, इज़्ज़त व आबरू को बचाना मुश्किल हो गया है, हमारे ख़वातीन के हिजाब का मसला हालात का जो हमने जायज़ा लिया, हिजाब का मसला है, शरी मसला कहाँ तक ये मसला पहुँचा हुआ है, उसके क्या बुरे असरात हो रहे हैं और आगे क्या होने वाले हैं सबको मालूम है, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं। शुरुआत जिन्होंने की है उनको बहुत अच्छी तरह से मालूम कि ये मसाइल क्यों उछाले जाते हैं, गलती किसकी है, असबाब क्या हैं। खैर, हो गए मसाइल पैदा हो गए, असबाब हमेशा बड़े बड़े फितने इस उम्मत में आए हैं और ख़त्म भी हो चुके हैं, लेकिन जिन हालात से अभी मौजूदा लोग जो इस दौर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनको चाहिए, इज्तिमाही शक्ल में चाहिए मिलकर काम करना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को लेकर दीन का काम किया। ये दीन का काम किसी एक से होने वाला नहीं और अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम भी नहीं बनाया कि कोई एक करे दूसरे बैठें, बल्कि दुनिया नहीं चलती हमारी, हमारा घर नहीं चल सकता अगर कोई एक करे दूसरे खामोश बैठें, मुकम्मल तौर से हम कामयाब नहीं हो सकते, वो घर मिसाली घर आइडियल घर नहीं बन सकता। वक्ती तौर से चलेगा लेकिन आगे जो हालात आते हैं लोगों ने देखा, तारीख ने देखा है, वो घर नहीं बल्कि आने वाली नस्लें बर्बाद हो गई, तबाह हो गई, भीख मांगने के काबिल भी नहीं रहे, लोगों के सामने हाथ फैलाना पड़ रहा है। वो दौर भी देखा है तारीख की आंखों ने, वो दौर भी देखा है तारीख की आंखों ने, लम्हों ने खता की थी, सदियों ने सजा पाई। इसी की जानिब शायर ने इशारा किया है कि हमारी कभी छोटी सी भूल, गलती, सुस्ती, काहिली, गफलत हमारी आने वाली नस्लों को तबाह कर देती, चाहे इज्तमाही मामलात हों, चाहे इंफरादी मसाइल हों, चाहे ख़ानदान के हों, कबीले के हों, सोसाइटी के हों, माशरे के हों, मुल्क के हों या आलमी सतह पर हों, जिन लोगों ने भी गलती की हैं उनको भुगतना पड़ा, अपनी भी सज़ा अपनी गलतियों की मिलेगी, दुनिया में भी मिलेगी, उस खबर से पहले, उस बरसाती ज़िंदगी से पहले दुनिया में भी सज़ा मिलेगी, खून के आंसू रोना पड़ेगा। और रोए हैं लोग, खबर की ज़िंदगी तो है कोई बच नहीं सकता, आखिरत में जहन्नम भी तैयार है। तो मुझे और आपको सोचना है, गौर करना है, हालात क्या हैं, असबाब उसके क्या हैं, फिर उसका हल हम कैसे निकाल सकते हैं, तमाम बातें अल्लाह ने बता दी, खोल खोल कर अल्लाह ने समझा दिया है। बल्कि आज की इस साइंस और टेक्नोलॉजी का ये दौर है, तरक्की याफ्ता दौर, सिर्फ बटन सिस्टम है, बटन से सब कुछ हो रहा है, सिर्फ इशारों से काम हो रहा है। हमारे असलाब को अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, सहाबा को, ताबईन तबे ताबईन जिन्होंने सही दीन की खिदमत की हैं, सब कुछ कुर्बान करके दीन को यहाँ पर पहुँचाया, अगर मैं और आप हम आप मुसलमान हैं, इस्लाम को पहचाने हुए हैं, तो उनकी कुर्बानी है, उन्होंने सब कुछ कुर्बान कर दिया अल्लाह के, अपनी जान भी कुर्बान कर दी, जान सबको अजीज़ होती है, महबूब होती है, माल सबको अजीज़ होता है, وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, अल्लाह ने कहा बड़ी मोहब्बत है इंसान, अल्लाह ने इसी फितरत पर पैदा किया है कि बड़ा दिलदादा है इंसान, सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार, और आज की इंसानियत अपने दीन का सौदा करने के लिए तैयार है, माल को हासिल करने के लिए। अल्लाह मुस्तान, फिर अपनी जान नहीं दूसरों की जान लेने के लिए तैयार है इंसान, एक दूसरे के खून के प्यासे हैं, इस माल के लिए, दौलत के लिए, दुनिया के लिए, जो दुनिया ख़त्म होने वाली, ये माल जो ख़त्म होने वाला है, जिसको शायद वो भी इस्तेमाल नहीं करेगा, बल्कि आने वाली नस्लें अगर सही निकली तो खैर, हम ही सही नहीं तो आने वाले कहाँ से,
और कितनी बस जितना हम जानते हैं कुरान हदीस की रोशनी में, ज़माना जैसे गुजर रहा है, हम मौत के और क़यामत के करीब होते जा रहे हैं। दुनिया क़यामत के करीब होती जा रही है। नबूवत अल्लाह के नबी के दौर से जितना ज़माना बढ़ते जाएगा आगे, ज़लालत गुमराही फितने ज़ाहिर होंगे। सारे नबी साहब ने बहुत सारी पेशनगोईयाँ दी हैं, 12 हम सुनते हैं, हमने समझ भी लिया लेकिन अमल में हम पीछे, ज़िम्मेदारी का एहसास नहीं, गफलत के शिकार हैं, सुस्ती हैं, काहली हैं। आखिरत में अल्लाह ताला और आखिरत से पहले दुनिया में पूछा जाएगा, खुद हमारे अपने पूछें, सवाल करेंगे, हमारी नस्लें, हमारी औलाद, मुस्लिम कौम सवाल करेगी। कर रहे हैं लोग, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं लोग, मुतालबा कर रहे हैं अपने हुकूक का कि हमें जीने का हक दिया जाए, हमें तालीमी हक दिया जाए, हमारे हमें अच्छा माहौल दिया जाए, और बहुत सारे हुकूक जो इंसान के लिए ज़रूरी हैं, जो आयत की अल्लाह ने मुकर्रर की, हर एक चाहता है और चाहना भी चाहिए। तो देखिए हम किस सतह पर बात करें, ईमान का जायज़ा नहीं हमारा, मुहासबा करें अपने आप का। तालीमी मैदान में देखें हमारी नस्ल कितनी पीछे हो गई। वो कौम जिसका पहला दर्स, लेसन नंबर 1, पहला चैप्टर, पहला लेसन ये खराब, इसमें रब्बी के लिए खराब, पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई, सबको मालूम है, लेकिन हम पढ़ने के लिए तैयार नहीं। उस सबक को हमने भुला दिया। अल्लाह ने कहा पढ़ो, इल्म हासिल करो, लेकिन रब के नाम से पढ़ो। वो इल्म जो तुम्हें रब से जोड़े, रब की किताब कुरान से, नबी के फरमान से जोड़ दे। तुम्हारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत, अपने वालिदैन का एहतराम, वालिदैन की मोहब्बत तुम्हारे रग रग में बस जाए। क्या फ़ायदा ऐसी तालीम का कि बंदा तालीम हासिल करके रब से दूर हो जाए। अल्लाह की इबादत, अल्लाह के सामने खड़े होने नहीं आता हमारी नस्लों को, खुद हमें अल्लाह के सामने झुकना नहीं आ रहा। आज रुकू कैसे करना नहीं मालूम, सजदा कैसा करना नहीं मालूम, अल्लाह के सामने हाथ फैलाने की तौफीक नहीं। दिन तो दिन, रातें जाग कर चैटिंग करके, फलां करके, फलां फलां जगह गुजार रहे हैं, रात 2 मिनट रब के सामने हाथ उठाकर अपनी नजात, अपनी आने वाली नस्लों की नजात की फिक्र नहीं। वो नबी, हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ अपने लिए नहीं, पूरी उम्मत की फिक्र में दिन तो दिन रातों में उठकर क़ियाम किया, लंबा क़ियाम किया। अल्लाह ने अगले पिछले तमाम गुनाह माफ़ करने के बाद भी प्यारे नबी उठकर सजदे करते थे, दुआएं की, पैर सूज जाते थे। आज हमें वहाँ यहाँ खड़े होने के लिए हमें तकलीफ नहीं, रब के सामने खड़े होने के लिए हमें तकलीफ हो रही। घंटे घंटे हम गुजार रहे हैं जहाँ कुछ मिलने वाला नहीं, ना सुकून मिलने वाला है, ना चैन मिलने वाला है, ना मालो दौलत, ना इज्जत, ना शोहरत, कुछ भी मिलने वाला नहीं। ऐसे लोगों के साथ हम सोहबत में गुजार रहे हैं, ऐसे जगह ज़िंदगी गुजार रहे हैं। वो बाप दादा की रस्म रिवाज को अदा करने के लिए दीन को हमने दीन का सौदा कर दिया। ख़ानदानी कबीले रस्म रिवाज याद हैं, अम्बिया की सीरत हमें याद नहीं। अम्बिया ने कितनी बड़ी कुर्बानियाँ दी, हमारे नबी ने सबसे ज़्यादा कुर्बानी दी, सब कुछ छोड़ दिया, अपना वतन, अपना घर, कारोबार, सब कुछ, मालो दौलत, रात की नींद भी कुर्बान की हमारे लिए। और इतनी बड़ी कुर्बानी, भला अल्लाह का बाकी नफ्सक, अल्लाह ने कहा जिस सूरह कहफ को पढ़ने का हुक्म है जुमा के दिन, हमें सब कुछ याद है, जुमा में खाना पीना सब याद है, जुमा के आदाब, जुमा के लिए जो बुनियादी चीज़ें हैं, सूरह कहफ पढ़नी है, तैयारी करके आना है, गौर से खुतबा सुनना है, अमल के जज्बे से आना है। वो जज्बा नहीं रहा हमारे अंदर, वो शौक नहीं रहा हमारे अंदर, वो तड़प नहीं रही आखिरत की जो हमारे असलाफ में थी। और हम क्या क्या बताएं, सियासी मैदान ले लें, समाजी इज्तमाही मसाइल ले लें, माशी इकतसादी मामलात, समाजी और माशरती मसाइल, कितने मसाइल आज खड़े हो रहे, कोई हल करने के लिए तैयार नहीं, मिलकर बैठने के लिए तैयार, अपने मसाइल दूसरों के छोड़िए, अपने मसाइल, अपने घर के मसाइल, अपनी फिक्र, वो अनफुसा तुम आहली तुम नारा। अल्लाह ने कहा तुम अपने आप को, सबसे पहले अल्लाह ने कहा अपने आप को बचाने की फिक्र करो। जो बंदा अपनी नजात की फिक्र करता है,
अपने ईमान को बनाने की फिक्र, अपने अंदर इबादत का शौक़ और जज्बा, अच्छे अखलाक व आदाब, इसी तरह जो हुकूक व मामलात हैं उसको निभाने का जज्बा मेरे अंदर आ जाए, तो मैं फिक्र करूँगा कि मेरे साथ जो लोग रहते हैं उनके अंदर भी अच्छी आदतें आएँ। जाहिर सी बात, एक नेक इंसान यही चाहता, मैं खुद अच्छा बनूँ, मेरे साथ रहने वाले अच्छे बने। इसी बात का हुक्म अल्लाह ताला ने सबको दिया। अपने आप को बनाओ, अपनी इस्लाह करो, और अपने साथ साथ अल्लाह ने कहा दूसरों को लेके चलो, सब तुम एक हो। कुल्लुकुम मिन आदम व कुल्लुकुम मिन तुराब, ला कुदरा लि अरबी अला आजमी वला लि आजमी अला अरबी, यह दर्स दिया गया। या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्था, अल्लाह ने कहा हमने एक मर्द एक औरत से तुम्हें पैदा किया, सब भाई भाई हो तुम आपस में, ईमानी रिश्ते में सब बराबर हैं, ईमानी रिश्ते में सब बराबर हैं, कोई किसी पर किसी को फजीलत हासिल नहीं, किसी अरबी को किसी आदमी पर फजीलत नहीं, कोई मकाम मर्तबा नहीं, अगर है इल्ला बितक्वा कहा गया। और सूरह हुजरात की आयत मैंने पढ़ी, आगे क्या कहा अल्लाह ने, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तुम में सबसे बाइज्जत अगर कोई है, कोई इज्जत वाला है, कोई मकाम वाला है, तो कहा तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला है। ये चीज़ हमारे अंदर नहीं, इसको लाना है, असल इसकी फिक्र करना है कि मेरा मकाम रब के पास है या नहीं, मेरी नमाजें पढ़ तो रहा हूँ कबूल हो रही नहीं हो रही, ये फिक्र होती थी अल्लाह वालों को, अंबिया को। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इतना अजीम काम किया, अपने बच्चे को लेकर काबतुल्लाह को तामीर किया, गर्मी सर्दी सब कुछ बर्दाश्त किया, आखिर में क्या कहते हैं, अल्लाह कबूल, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना। नेक बंदों को ये फिक्र होती है कि मेरा अमल कबूल हुआ नहीं, आज तो हम अमल में बहुत पीछे हैं और हम बेफिक्र होके मस्त सो रहे हैं, सुस्ती है, काहली है, फिर भी अल्लाह का फजल है, आज भी अल्लाह का फजल है उसका करम, आज भी आलमी सतह पर देखें, मुल्की सतह पर, माशरे में से आज भी नेक लोग हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, उलमा हैं, अच्छे डॉक्टर हैं, अच्छे इंजीनियर हैं, और अच्छे हर फील्ड में अल्लाह ने रखा है, फिर भी खैर बाकी हैं, भलाइयाँ हैं, नेक काम अंजाम दिए जा रहे हैं, उल्फत और मोहब्बत बाकी हैं, जमात में लोग शरीक होकर नमाज पढ़ रहे हैं, जुमा में तो आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ईदे में भी इज्तिमा और काबतुल्लाह जैसे अजीम मकाम में जाकर उम्रे कर रहे हैं, हज कर रहे हैं, इत्तेहाद का ज़ाहिरी जो इत्तेहाद है उसको अंजाम दे रहे हैं, फिर भी अल्लाह का फजल है उसका शुक्र। और वो दौर आएगा आगे, मस्जिदें वीरान हो जाएंगी, मस्जिदें वीरान, दिनों से ईमान ख़त्म होगा, कोई तमीज़ बाकी नहीं रहेगी खैर व शर में, और वो दौर शुरू हो चुका है। तो मुझे और आपको ये फिक्र करना है, ये जो मैदान मैंने बताए हैं एक एक पर अगर गुफ्तगू करें काफ़ी घंटे चाहिए, फिर मैं इशारे कर रहा हूँ, बार आम सुनते हैं, पढ़ते हैं, पढ़ना है तो ये पढ़ें, रब के कलाम को पढ़ें, सब कुछ अल्लाह ने समझा दिया, फी ही ज़िक्रुकुम, अल्लाह कहता है इस कुरान में हमने तुम्हारा जिक्र किया है, बंदों क़ियामत तक आने वालों का नाम तो नहीं लिया अल्लाह ने, चंद लोगों के नाम जिक्र किया अल्लाह ने, जन्नतियों के भी जिक्र हैं, जहन्नमियों के भी जिक्र कुरान में मौजूद है, इबलीस का भी नाम अल्लाह ने जिक्र किया है, अंबिया के भी नाम अल्लाह ने बताए हैं, 25 अंबिया के नाम, सहाबा में ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम भी जिक्र किया था, और बड़े बड़े जो फिरौन आए वक्त के बड़े बड़े, इस उम्मत का भी फिरौन उसकी तरफ भी इशारा किया, अबू लहब का भी जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान में किया, और अल्लाह ने कहा सबके बारे में कहा तुम्हारा भी जिक्र मैंने कुरान में किया है, तुम कौन हो, तुम्हें क्या बनना है, क्या नहीं बनना है, तुम अच्छे बनोगे तो तुम्हारा अंजाम कितना अच्छा होगा, और अगर तुमने सुस्ती की, गफलत के शिकार हुए, गलत तरीक़ा अपनाया तो तुम्हारा जिक्र कुरान में मौजूद है, करने का हर एक का जिक्र, इसीलिए अल्लाह ने कहा कुरान को पढ़ना है, सिर्फ पढ़ना नहीं समझना है, गौर करना है। देखिए आज हम जितना गौर फिक्र माल कमाने के लिए, दुनियावी मामलात के लिए करते हैं, अगर उसमें से आधा भी वक्त, आधा वक्त भी अगर दीन को समझने के लिए, आखिरत की फिक्र के लिए, अपना मुहासबा करने के लिए लगाए, इंशाअल्लाह सब कामयाब हो जाए, सब कामयाब होंगे। अरे वो शख्स भी कामयाब हुआ जिसने आकर अल्लाह के नबी के लिए चंद मिनट मुलाकात, इस्लाम कबूल किया, कलिमा पढ़ लिया, अहद किया, अल्लाह के नबी अगर ज़िंदगी बाकी रही, अमल करके बताऊँगा,
چند قدم جا رہے تھے انتقال ہوا, کیا فرمایا کرے نبی صاحب, عمل قلیلا اجر کثیرا. دیکھیے چند منٹ کی زندگی ملی اسلام میں, کہاں عمل تھوڑا کیا اجر بہت زیادہ پایا. اللہ کے نبی کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنے کا شرف مقام, اور کوئی اللہ کے نبی سے ملاقات کرتا ہے ایمان پر مرتا ہے اور صحابی کہتا ہے. اس دیہاتی کو اور اس کافر کو جو پہلے کافر تھے ہو اگر اسلام قبول کیا تو مسلمان ہو گئے, صحابی بننے کا شرف ملا اور جا رہے تھے ایمان پر انتقال ہوا. لسان نبوت اللہ کے نبی کی زبانی گارنٹی ملی, عمل کم کیا اجر بہت زیادہ پایا, ڈائریکٹ جو جنت میں جاتے ہیں ان میں ان کا شمار کیا گیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. کامیاب ہونے کے لیے چند منٹ بھی کافی ہیں, اور نافرمان ہونے کے لیے جہنم میں جانے کے لیے چند منٹ کافی ہیں. ابلیس نے چند منٹ میں ہی اپنا سب کچھ گنوا دیا رب کے دربار میں, جہاں اللہ نے ابلیس کو حکم دیا تمام فرشتوں کو حکم دیا. اللہ نے کہا سب نے سجدہ کیا آدم علیہ السلام کو, ابلیس نے انکار کیا. فوراً اللہ نے پوچھا کس چیز نے منع کیا, کہا انا خیر من, اے اللہ میں آدم سے بہتر ہوں. کب اللہ نے کہا تھا کہ آدم تم سے بہتر ہے؟ پھر حسد کیا آدم علیہ السلام, کہا اس کی وجہ سے میں گمراہ ہوا, اس کی وجہ سے میرا انجام, کہا اس کو نہیں اس کی ذریت, اس کے تمام قیامت آنے والوں کی جڑیں کاٹ دوں گا. چند منٹ کی گفتگو, اور آخر میں کیا کہا اس نے, ربی بما اغویتنی. اللہ جب ضد بڑھ جاتی ہے, نافرمانی بڑھ جاتی ہے, اللہ سے تعلق کمزور ہو جاتا ہے, رب پر اعتراض کرتے ہیں لوگ, آج بھی کر رہے ہیں میں اور آپ. دیکھیے آخر میں کیا کہا اس نے, غلطی خود کی, نہ آدم علیہ السلام سے کوئی غلطی ہوئی, خود غلطی کی, خود غلط قیاس کیا. پھر اللہ پہ ہی الزام لگا دیا, ربی بما اغویتنی, اتنی جرات, اے اللہ تو نے مجھے کیوں گمراہ کیا. نعوذ باللہ من ذلک, کیا اللہ نے گمراہ کیا, کیا اللہ گمراہ کر رہا ہے کسی کو, کسی کے ماں باپ کو, کسی کے رشتہ دار کو, کسی کے بھائی پر, آج جتنا ظلم پہلے سے ہو رہا آج تک, کیا اس میں اللہ تعالیٰ کا کوئی معاملہ ہے؟ نعوذ باللہ من ذلک. بلکہ اس رب نے کہا انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا, کہا اے بندو میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر دیا, اور تم بھی آپس میں ایک دوسرے کو ظلم نہ کرنا, حسد کو, کینے کو, بغاوت, ہر گناہ, چھوٹی سے چھوٹی غلطی کو اللہ نے ہٹا دیا اپنی ذات سے, صاف قدوس ہے اس کی ذات, اللہ کی ذات قدوس ہے, ہر عیب سے پاک, سلامتی والی السلام. کتنے صفات اللہ نے بتایا اپنے, کتنے نام بہترین, ہمیں اللہ کے نام نہیں معلوم, فلاں فلاں کے نام ہمارے بچوں کو ہم کو معلوم, ہر ایک کی سیرت معلوم, اس کا کردار معلوم, وہ کیا کر رہا ہے پوری دنیا معلوم, معلوم نہیں تو دین نہیں معلوم, قرآن حدیث کا صحیح پیغام نہیں معلوم. اگر معلوم بھی ہے عمل ہمارا نہیں, ہم بڑے عقل مند ہیں, ہمیں دعویٰ ہے کہ ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں, ہم اپنے خاندان میں قبیلے میں بڑا مقام رکھتے ہیں, مسجد میں بڑا مقام ہے, مدرسوں میں, اسکول کالج میں, فلاں فلاں فلاں, تجارت میں, کاروبار میں بڑا مقام پا لیا, لیکن اللہ کے پاس کوئی مقام ہے کہ اللہ ہم سے محبت کرتا, دعوے تو سب کرتے ہیں ہمیں اللہ سے محبت ہے, دین سے ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے, کیا اللہ ہم سے محبت کرتا ہے؟ یہ اصل کمال ہے جو مجھے اور آپ کو حاصل کرنا, اس کی فکر کرنا کیا اللہ ہمیں چاہتے ہیں, کیا میں ویسی زندگی گزار رہا ہوں جو رب کو پسند ہے, میری شکل و صورت, میرا لباس, میرا اٹھنا بیٹھنا, میرا چلنا پھرنا, میرا کاروبار, میری دوستی, میرے اخلاق, کردار, معاملات, حقوق کی ادائیگی, جو ہم کر رہے ہیں غور کریں, ہر ایک زیادہ ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں. بل الانسان علی نفسہ بصیرا, سورہ قیامہ میں اللہ نے کہا ہر انسان کو ہم نے وہ بصیرت دی ہے, ہر ایک اپنے بارے میں بہتر جانتا ہے, کسی دوسرے کو بتانے کی ضرورت نہیں, آج کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں. کھول کھول کر اللہ تعالیٰ سوشل میڈیا پر جہاں فتنے ہیں, گمراہی ہیں, حق باتیں کتنے بہترین شکل میں اللہ پیش کر, ارے وہ غیر مسلم, وہ کافر, یہودی, نصرانی, مشرک, کافر جو ہم سے بدتر تھے,
اسلام لا کر دین کی خدمت کر رہا ہے۔ آج دین کی خدمت کوئی کر رہا ہے، دین کو اگر صحیح معنوں میں کسی نے سمجھا ہے، اس بندے نے، سلمان فارسی جیسے لوگوں نے۔ سلمان فارسی کے بارے میں کیا کہا اللہ کے نبی صاحب، اگر سوریا پر بھی اگر ایمان ہو، یہ لوگ وہاں تک بھی پہنچیں گے، محنت کریں گے، کوشش کریں گے اس دین کو پانے کے لیے، اس دولت کو حاصل کرنے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کریں گے۔ آج ہم تھوڑی سی نیند ہمیں قربان کرنے کے لیے ہم تیار ہیں، دو لقمے حلال چھوڑیے حرام دو لقمے چھوڑنے کے لیے ہم تیار نہیں، اپنی کامیابی کے لیے حلال بھی دیکھیے۔ اللہ نے کہا کھولو وشرب والا تشریف، کہا اللہ نے کھاؤ پیو لیکن حلال کھانے میں بھی آگے مت بڑھنا، ایک لقمہ زیادہ کھانے سے بھی اللہ نے نقصان ہے، ہمارے لیے نقصان، نقصان ہمارے لیے کسی اور کے لیے نہیں، کھلانے والے کے لیے نقصان نہیں، کھانے والے کا نقصان، زیادہ کھائیں گے میرا نقصان، زیادہ پئیں گے میرا نقصان۔ امام بخاری نے روٹیاں پانی میں بھگو کر روٹیاں کھاتے تھے، سالن استعمال نہیں کیا امام بخاری نے، کہتے میرا وقت ضائع ہو جائے، کھانے میں بھی ضائع ہوگا پھر قضاء حاجت کے لیے وقت ضائع ہوگا۔ اتنی بڑی قربانیاں دے کر لوگوں نے دین کو سیکھا، عمل کیا، آج جس شکل میں ہمارے پاس قرآن ہے، حدیث ہے، کتابیں، یہ دین، اللہ اکبر۔ آج کی ٹیکنالوجی، یہ سائنسی آلات، یہ موبائل فون، یہ نیٹ، یہ خلا، انٹرنیٹ، فیس بک، اگر صحابہ کو ملتا اور پتہ نہیں کہاں تک پہنچ جاتے۔ اسلام کی دولت کو، اسلام جیسے عظیم خزانے کو دینے کے لیے گئے تھے، کسی کی جان لینے کے لیے نہیں گئے تھے صحابہ، دریا میں بھی گھوڑے دوڑائے ہیں، مدد آئی اللہ کی وہاں بھی، فرشتوں کے ذریعے بھی اللہ نے مدد کی۔ کیا آج اتنے اسباب رکھ کر، اتنے افراد رکھ کر، اتنے وسائل رکھ کر، خزانے رکھ کر، اللہ اکبر، گھر ایسے بنا رہے ہیں کہ شاید وہ نوح علیہ السلام کی کسی کو عمر ملنے والی، ایسے گھر تعمیر کر کروڑوں روپیہ خرچ کر رہے ہیں اللہ کی مسجدوں کے لیے، نہ بنانے کی فکر ہے، نہ چلانے کی فکر ہے، اپنے گھروں کے لیے لاکھوں روپیہ خرچ کر رہے ہیں، جن کو اللہ نے طاقت دی ہے اللہ کے گھر کو چلانے کے لیے، اشارہ کر رہا ہوں، اشارہ کافی ہے عقل مند کے لیے۔ کیا ہے ہماری صورتحال، ہر مسجدوں کی کمی نہیں ہے، مدرسوں کی بھی کمی نہیں، ہماری مسجدیں ہی یونیورسٹی بن سکتی ہیں۔ حجاب پہ پابندی دشمن جان بوجھ کے نہیں لگائے، انجانے میں نہیں، دشمنی کرے گا وہ، ہم کیا کر رہے ہیں، ہم نے کیا کیا ہے اپنے قوم کے لیے، سماج کے لیے، اپنوں کے لیے کیا کیا ہے، حساب کر لیں اپنے لیے کیا کیا، اپنی کیا تیاری ہے ہمارے پاس، اگر آج میں اور آپ مر گئے کیا جواب دیں گے رب کو، تیار ہیں ہم اللہ کو کیا جواب دیں گے، احساس، ذمہ داری کا احساس کہاں چلا گیا، اور کون کو نائے جگانے کے لیے، کفا بالموت واحدا، عمر جیسے انسان کفر میں 26 سال گن زندگی گزارنے والے، اور آخری جو حرکت، اگر اسلام کی توفیق، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حرکت سے پہلے ان کے لیے دعا کر دی، رب کا فضل تھا، نبی کی دعا تھی، عمر اسلام لائے، کیا کہتی تھی اسلام لانے کے بعد، با ہے مو اے عمر، موت کافی ہے، بعض و نصیحت کے لیے عبرت حاصل کر دی۔ اور کتنے جنازے دیکھنے کے لیے ہم تیار بیٹھے ہیں، اور کتنوں کی خبر سننے کے لیے ہم سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، اخبار، ٹی وی چینل، یہ واٹسپ، فیس بک، پوری دنیا کی فکر ہے ہمیں، اپنی زندگی کی فکر نہیں، اپنی نجات کی فکر نہیں، اپنوں کی فکر نہیں، تڑپ رہے ہیں لوگ، بلک رہے ہیں، سسک رہے ہیں، کھانے پینے کے لیے نہیں، آج کھانے پینے کے لیے کوئی نہیں تڑپ رہا ہے، اللہ ماشاء اللہ، بہت کم گنے چنے لوگ ہوں گے، ہاتھ پھیلانے والے بھی ان کے ڈیمانڈ ہیں، سب کو دیا ہے رب نے، دینے والا رب ہے رب، سب کی روزی روٹی کا مالک وہ ہے، ہمارے ماں باپ نہیں، اصل وہ ہے، ہمارے سرپرست ذمہ دار کوئی سی ایم پی ایم نہیں ہماری زندگی کا، وہ خود محتاج ہے رب کا، بڑے بڑے سی ایم پی ایم دنیا کے بڑے بڑے لوگ آئے چلے گئے دنیا سے، قارون جیسا خزانہ قیامت تک کسی کو ملنے والا نہیں، وہ بھی آیا دنیا سے چلا گیا، اس کا خزانہ بھی چلا گیا، وہ بھی خزانہ ملنے والا نہیں کسی کو، اور ہم کس انتظار میں بیٹھے ہیں، کیا چاہتے ہیں، جو کچھ ہم نے چاہا وہ سب رب نے کہا، وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، سورہ ابراہیم میں اللہ نے کہا اے بندو
जो तुमने मांगा सब कुछ दिया है मैंने, सब्र करो जो बकिया जिंदगी देख लोगे अपने सामने, खैर का मामला भी देखोगे, शर का मामला भी देख लो, जो तुमने अच्छा किया वो भी देख लोगे, दुनिया में भी देख लो, कब्र में भी बताया जाएगा, मौत जब आएगी मलकुल मौत सब कुछ नामे आमाल के साथ, नामे आमाल लिखा जा रहा है रोजाना, लिखा जा रहा है सामने पेश, कफा इकरा किताबक कफा बिनफ्सिकल यौम अलैका हसीबा। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ने कहा लो खुद तुम पढ़ लो, किसी को पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी, मौत आने के बाद किसी को मौका नहीं। बल्कि सूरह कहफ में क्या कहा, अगली सूरत में अल्लाह ने माली हादल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा। एक मुजरिम, एक जालिम जिसने अपने ऊपर जुल्म किया, गुनाह करके, नाफरमानी करके रब की, अल्लाह के हुकूक को भी छीना, कुफ्र करके, शिर्क करके, तकब्बुर करके, अल्लाह के बंदों को सता कर, अल्लाह की नाफरमानी करके, दीन पर उंगली उठाकर, जिम्मेदारों पर उंगली उठाकर, उस वक्त अंबिया पर उंगली, आज उलमा पर उंगली उठी, आज जिम्मेदारों पर उंगली उठाते हैं जिनकी चार उंगलियां खुद उनकी तरफ, जिनकी जिंदगी, जिनकी तन्हाइयां, जिनकी इज्तिमाई जिंदगी सही नहीं, तन्हाई का पता नहीं अल्लाह ताला ही बेहतर जानता, जिनको खजाए हाजत करके पानी इस्तेमाल करना तरीका नहीं आता, ऐसे लोग दीन पर उंगली उठा रहे, वो यहूद नसारा वो मुल्हिदीन वो मुशरिकीन, ये रब का दीन है, रब की शरीयत है, ये रब का कानून है, कोई माने ना माने, कोई अमल करे ना करे, कोई नुकसान नहीं होगा दीन को, दुनिया दुनिया को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, दुनिया वालों को भी अल्लाह वालों को कोई नुकसान, अंबिया को कोई नुकसान नहीं हुआ, याद रखें घर से ये सताया गया मारा गया उनको सवाब दे दिया अल्लाह ने, वो हकीकी सुकून दिल में था उनके, हर एक की जिंदगी कटती है कटेगी, जिसकी रोजी लिखी है जब तक अल्लाह देगा, एक दाना भी बाकी है, मौत तक नहीं आएगी, जमानत दी गई है, फिर भी हमें यकीन नहीं अल्लाह पर, भरोसा नहीं, या यकीन है तो सही यकीन नहीं, वो भरोसा नहीं, हम असबाब इख्तियार नहीं करते, मिल के करने के लिए तैयार नहीं, दीन का काम मिल के करना है, एक घर नहीं चला सकते हम लोग, घर के तमाम अफराद अगर जिम्मेदारी ना संभालें, साथ ना दें तो घर नहीं चल सकता, हम जानते हैं, अगर दीन का काम होना था किसी अकेले से तो प्यारे नबी सासन क़ियामत तक अल्लाह ताला रखता, अल्लाह के नबी ने किया, 63 साल ज़िंदगी, 40 साल के बाद नबी बनाया गया, 23 साल से मुख्तसर 23 साल में वो काम करके गए अल्लाह के नबी, आज पूरी उम्मत अफसोस है, पूरी उम्मत मिल के भी वो काम नहीं करती, हमारा कोई काम मुकम्मल नहीं आज, ना प्लानिंग है, अगर प्लानिंग नहीं है भी तो अमल नहीं है, ये क्यों आया, ये कौन सवाल कर रहे, अरे सब आदम की औलाद हैं, हमारे भाई हैं, करने दो जो भी करे, दीन का काम है और रब लेगा काम, हम आप कौन होते हैं रोकने वाले किसी को रोकेंगे तो हमारा नुकसान, याद रखिए कि रब का दीन है, शरीयत रब की है, इतनी जरूरत आ गई हमारे अंदर, क्या क्या कर रहे हैं लोग आज, बड़ी बड़ी कुर्सियां मिली हैं, वो कैसे हासिल किया रब जानता है, वो जानते हैं, फिर अब काम क्या कर रहे हैं, करने वालों को भी करने नहीं देते, अल्लाह मुस्तान, क्या क्या हम बात करें, असबाब मैंने बता दिया, बहुत सारे एहसास जिम्मेदारी नहीं, हिसाब अपना खुद नहीं करते, दीन से बेजारी हो रही है, हमारी औलाद पढ़ के क्या दीन से बेजार हो रही, माँ बाप को पहचानने के लिए तैयार हो, हमारी लड़कियाँ बगावत कर रही हैं, दीन को बेच रही हैं, मुर्तद हो रही हैं, भाग रही घर छोड़ के, सिर्फ घर नहीं, ये घर नहीं, इस्लाम जैसे घर को छोड़ के कुफ्र में दाखिल हो, खून के आंसू रो रहे माँ बाप, जहालत है, दुनियादारी गालिब आ गई, आखिरत से गफलत, जवाबदही का एहसास नहीं, भाईचारगी नहीं, बेसब्री है, अच्छा खाकर, अच्छा पहनकर इत्मीनान नहीं है, सुकून नहीं है, सुकून की तलाश में है लोग, जबकि सुकून है मस्जिद में, अल्लाह के जिक्र में, तिलावत में, नमाज में, दीन पर अमल करने में सुकून है। अब्दुल्ला बिन मुबारक खुदे बिन अय्याद रहमतुल्लाह काबतुल्लाह में बैठकर जमजम में रोटियां भिगोकर जमजम में खाते थे और कहते थे जो सुकून अल्लाह ने हमें दिया है, हम दीन की खिदमत कर रहे हैं, अल्लाह ने हमें चुना है,
कहते अगर वक्त के बादशाहों को पता चले, हमारे जिम्मेदारों को पता चले, इस सुकून को हासिल करने के लिए तलवारें लेकर आएंगे, हमसे लड़ेंगे और ये सुकून हासिल करने के लिए हमसे झगड़ा इख्तलाफ करें, कि कैसा सुकून हम चाहते हैं। सब कुछ रखकर हम सब कुछ रखकर ना शुक्रिय हो गए हम लोग, तो इलाज क्या है? इन्हीं चीज़ों में इलाज है। जो असबाब मैंने बताए हैं उसको पलट दीजिए। दीनदारी नहीं तो दीनदार बनिए, जवाबदेही का एहसास नहीं लाइए अपने अंदर, पूछेगा रब, कदम नहीं हट सकता रब के सामने। दुनिया में पूछा जाएगा, याद रखिए, कब्र में भी पूछा जाएगा, आखिरत में तो सवालात होने वाले, पूरी ज़िंदगी के बारे में सवाल होगा, जवानी के बारे में फिर अलग से सवाल होगा, माल कहाँ से हासिल किया, कहाँ खर्च किया, इल्म जो दिया था दीन दुनिया का कहाँ तक अमल किया फैलाया, सब कुछ सवालात हैं। अल्लाह की तरफ रुजू करना, जो हालात हो रहे हैं अल्लाह की तरफ से आजमाइश भी हैं, अजाब भी हैं, वहाँ अल्लाह ने क्या कहा, लअल्लहुम यरजिऊन, कहा ताकि अल्लाह की तरफ हम रुजू करें, रोएं गिड़गिड़ाएं रब के सामने, जिस अल्लाह को नाराज़ किया हमने, जिस अल्लाह के अजाब को मोल लिया है उसके सामने रोएं, माफ़ी मांगें, अल्लाह के हुकूक भी अदा करें, बंदों के हुकूक अदा करें, एहसास जिम्मेदारी, कुल्लू गुमराई और कुल्लू को मसूल अन रईयत ही। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम में का हर शख्स जिम्मेदार है, हर एक से पूछा जाएगा, तैयारी कर लें, वक्त कम है हमारे पास, बर्फ़ की तरह हमारी जिंदगी बर्फ़ की तरह पिघल रही है, हम बड़े नहीं हो रहे, अभी दिसंबर ख़त्म होगा, जनवरी का इंतजार है, हर साल ये हमारा इस्लामी महीना नहीं है, मुहर्रम इस्लामी महीना है, पहला मुहर्रम भी आ जाए तो खुशी नहीं मनाना है कि हम बड़े हो गए, हम छोटे हो रहे हैं, हमारी उम्र घट रही है, हम मौत से करीब हो रहे हैं, हम खबर से करीब हो रहे हैं, हिसाब का दिन करीब आ रहा है, इस तरह वाली ना से हिसाब हूँ मोहम फी गफलत मोरे दोन। सूरह अंबिया की पहली आयत अल्लाह ने कहा, लोगों के हिसाब का वक्त करीब आ रहा है, ये लोग हैं कि गफलत में हैं, एराज कर रहे हैं, एराज, अल्लाह अकबर, इत्तेहाद इनके पास नहीं हमारे, ये नमाज जो अभी नमाज हम खड़े होकर पढ़ेंगे ये इत्तेहाद का दर्श देता है, ये इबादत इत्तेहाद का दर्श देती है। हज उमरे जो करके आए हैं क्या दर्श लेके आए हम लोग, वहां जो चक्कर काट के आए हैं किस माने में, कोई तब्दीली आई नहीं आई, दिल बदले नहीं बदले, बच्चों की तरह मामला होना हमारा, अगर हज मबरूर सिर्फ जन्नत कहा गया, फिर भी अगर कोई सही मानों में हज करें उसमें कोई गलती गुनाह ना करें, रजा कयोमिन वलदत उम्मो, अल्लाहु अकबर, कहाँ जैसे माँ के पेट से पैदा हुआ उस मासूम बच्चे की तरह हो जाए, कोई रिमार्क नहीं, कोई गुनाह नहीं, तो फिर हम क्या कर रहे हैं, इतने पाक होकर आकर भी कैसी हरकतें हमसे हो रही, कैसे गुनाह हो रहे हैं, कैसे जुल्म हो रहे हैं हम पर हमसे, फिर उन लोगों की हालत क्या होगी जिन्हें इबादतें नसीब नहीं हो रही, जिनके पास पैसा भी नहीं, चाहते हैं खर्च करें अपने ऊपर सही जिम्मेदार, जिम्मेदारी जिसकी जिसकी है अल्लाह ने बताई, कितने हमें से हैं जिसको वक्ती तौर से अल्लाह ने महरूम किया है, जिनको अल्लाह ने दिया है सबको दिया है, शुक्र अदा करें, अल्लाह और मजीद देगा, आज नहीं कल आएगा माल, लेकिन वो जज्बा आए, वो दिल नहीं मांगे अल्लाह से, खर्च करने वाला दिल मांगे अल्लाह से, वो आँखें मांगे जो अल्लाह के खौफ से रोने वाली, दूसरों के दुख दर्द तकलीफ को समझने वाला, वो जज्बा मांगे अल्लाह से, हमें मांगना भी नहीं आता, तौबा करें इस्तग़फ़ार करें, प्यारे नबी की कोई गुनाह नहीं था अल्लाह ने माफ़ कर दिया, बैठे बैठे छोटी छोटी मजलिस में सौ सौ मरतबा अल्लाह के नबी सासम सत्तर सत्तर मरतबा इस्तग़फ़ार करते, चलते फिरते हमें ये करना है, सुकून मिलेगा हकीकी सुकून, ज़्यादा कमाने से सुकून नहीं है, बरकत मांगना है, बरकत इताअत और फरमाबरदारी का जज्बा, जवाबदही का जज्बा और सब्र और तहम्मुल जिसकी आज ज़रूरत है, इन्हीं बातों पर अपनी बातों में ख़त्म करता हूँ, अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला मुझे और आपको तमाम को सही मानों में ज़िंदगी के मकसद को समझने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए, जिस मकसद के लिए अल्लाह ने पैदा किया, रब जो चाहता है, रब चाहे ज़िंदगी अल्लाह के नसीब फरमाए, मन चाहे ज़िंदगी को छोड़ने की अल्लाह तौफीक दे, नफ्स की शरारतों से, शैतान के शर से, अहले शर की शरारतों से अल्लाह हमें महफूज़ फरमाए, मुसलमानों की जान और माल इज़्ज़त व आबरू की अल्लाह हिफाजत करवाए, हमारी दीन हमारी सहाफत पर जो हमले हो रहे हैं दुश्मनों की तरफ से अल्लाह हिफाजत करवाए, हमारे दीन को सीखने समझने
अमल करने, उस पैगाम को दूसरों तक उसी मानों में उसी मनहज को इख्तियार करते हुए वही तरीक़ा हो जो रब चाहता है हमें, वो तरीक़ा भी अल्लाह ताला की तौफीक से हमारे अहलाक को किरदार हुकूक व आदाब और दीगर जो जिम्मेदारियाँ अल्लाह ने दी हैं अल्लाह तमाम को निभाने की सआदत नसीब फरमाए। जब तक दुनिया में रखे ईमान पर इस्लाम पर कायम कायम रखे अल्लाह, मौत आए तो ईमान पर आए, कलमे तौहीद पर आए अल्लाह, कब्र के अदाब से बचाए अल्लाह, कब्र की नेमतें हमें अदा फरमाएँ अल्लाह, जहन्नम के अदाब से बचाएँ अल्लाह, महज अपने फ़ज़्ल व करम से जन्नतुल फ़िरदौस का मक्की बनाए। اللهم آمين اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين عن كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم।